अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसीब। तो गाइस कल को हमें शादी है, कल को परसों। तो आज मेरी मम्मा और ने सोचा कि क्यों ना गिफ्ट पैक कर ले। तो मेरी मम्मा और कुछ देर पहले ना कुछ दिनों पहले शायद गए थे, उधर से ना थोड़े से गिफ्ट 2-3 लेकर आए हैं। तो वो अभी मेरी बहन ने तैयार कर लिया, आप लोग भी दिखाते हैं। मैंने कहा आपके बगैर तो फिर आप लोग गुस्सा हो जाते हो, आपके बगैर तो फिर कुछ भी नहीं होता। तो जल्दी से लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो चलते हैं अंदर, मेरी दादी वाले कमरे में वो कर रही है सेट वेट। तो भी चलते हैं अंदर। इधर आग पड़ी हुई है, ये देखिए। ये गिफ्ट भी है। मैं तैयार हो चुका हूँ, ये देखें। 5 शर्ट डाल दिया, मेरे बूट चेक करें कितने बड़े। तो मैं तैयार हो चुका हूँ, बॉल के साथ मैं खेल रहा था। तो मैंने सोचा आपको भी दिखा दे। तो अभी चलते हैं थोड़ी देर में, 2 बज रहे हैं। तो चलते हैं थोड़ी देर में, तो फिर आपसे मिलते हैं। अभी दिखाएंगे। तो अभी मैं कपड़े डाल दूँ, तो फिर आपसे मिलते हैं। Ai,